हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि कोई भी साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड करें। चलिए फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में यही सीखेंगे कि आप लोग वीडियो शूट करते हैं और एडिटिंग करते हैं, फिर भी आप लोगों को कोई भी साउंड इफ़ेक्ट नहीं मिलता है, चाहे वो मूवी हो चाहे कॉमेडी हो, सब तरह के इसमें का साउंड इफ़ेक्ट मिलेंगे और आप अपना वीडियो में यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आप लोग नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले आप लोग अपना गूगल खोलेंगे। गूगल खोलने के बाद यहाँ पर सर्च करेंगे माई इंस्टेंट देखिए फ्रेंड, यहाँ पर आ गया, इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आप लोगों को भी ऐसा इंटरफेस आएगा। ये फर्स्ट वाला है, इस पर क्लिक करेंगे। फर्स्ट वाला क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आप लोगों को भी ऐसा इंटरफेस आ गया। देखिए फ्रेंड्स, ये सब साउंड इफ़ेक्ट हैं, जैसा आप चाहेंगे वैसा डाउनलोड कर सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए इस पर जो रेड है, रेड कलर का दिख रहा है और कई कलर का जो दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो साउंड बजने लगेगा। देखिए देखिए फ्रेंड्स, आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीके से बताऊंगा। और यहाँ पर क्लिक करेंगे और जिस कैटेगरी का आप चाहिए, जैसे आपको गेम में लगाना है, एनिमी में लगाना है, म्यूजिक चाहिए या कोई भी साउंड इफ़ेक्ट और टिकटॉक में लगाना है, व्हाट्सएप ऑडियो सब में लगा सकते हैं फ्रेंड्स। और लगाने के बाद और यहाँ पे आप लोग इसे डाउनलोड करना है। डाउनलोड करना चाहेंगे तो और आप लोग यहाँ पर नीचे इस पर मान लीजिए इसको डाउनलोड करना है, इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स लिखा है डाउनलोड MP3, यहाँ पे इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करेंगे और यह MP3 में डाउनलोड हो जाएगा फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।